मौसमी एलर्जी के कारण सर्दी खांसी की समस्या होने पर कई लक्षण दिखाई देते हैं। जानें इसका घरेलू उपचार। एक मेथी के दानों का पानी पिए। अगर आप मेथीदाना का पानी पीते हैं तो यह नुस्खा छाती से बलगम निकालने में मदद करता है। साथ ही मेथी के बीज औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं, जिससे यह खांसी के उपचार में मदद करते हैं और संक्रमण के बैक्टीरिया को मारते हैं। यह आपकी इम्यूनिटी को मजबूत बनाता है और मौसमी सर्दी खांसी से जल्द छुटकारा दिलाने में मदद करता है। आपको बस 250 मिलीलीटर पानी में 1 चम्मच मेथी के बीज डालकर उबालने हैं। इसे छानकर हल्का ठंडा कर लें और घूंट-घूंट कर पिएं। दिन में 2 से 3 बार इसका सेवन करें। 2. भाप लें। भाप लेने से नाक में जमा बैक्टीरिया को नष्ट करने में मदद मिलती है, जो संक्रमण का कारण बनते हैं। साथ ही यह आपके गले से लेकर फेफड़ों की सिकाई और सफाई भी करता है। इससे गले की खराश में बहुत आराम मिलता है और खांसी में भी आराम मिलता है। आप गर्म पानी में पुदीने के तेल की 2 से 3 बूंद डालकर दिन में 2 से 3 बार भाप लें। 3. अजवाइन का पानी पिएं। अजवाइन का पानी पीने से इम्यूनिटी मजबूत होती है। यह हानिकारक बैक्टीरिया को नष्ट करने में मदद करता है। साथ ही इसका सेवन करने से गले, छाती की अच्छी सिकाई होती है और सूजन कम होती है। यह बलगम को कम करने में भी मददगार है। आप 1 गिलास पीनी में आधा छोटा चम्मच अजवाइन डालकर अच्छी तरह उबाल लेना है। इस पानी को घूंट-घूंट कर पिएं और दिन में 2 से 3 बार इसका सेवन करें। 4. शहद में काली मिर्च मिलाकर खाएं। खांसी की समस्या में शहद का सेवन बहुत लाभकारी होता है। यह एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर होता है। अगर आप शहद में काली मिर्च मिलाकर इसका सेवन करते हैं तो यह सर्दी जुकाम, गले की खराश, सूजन और कफ से छुटकारा दिलाने में बहुत मददगार है। आप 1 से 2 चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च मिलाकर दिन में 2 से 3 बार इसका सेवन कर सकते हैं। 5. तुलसी और अदरक की चाय पिएं। तुलसी और अदरक की चाय आपको इंस्टेंट आराम प्रदान करती है। दोनों में ही एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीबैक्टीरियल और एंटीफंगल गुण होते हैं। मौसमी एलर्जी से होने वाली समस्याओं के लिए यह एक रामबाण उपाय है। सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए दोनों की चाय या काढ़ा बनाकर दिन में 2 से 3 बार पी सकते हैं। इससे बहुत फायदा मिलेगा। 6. गर्म पानी में नमक डालकर गरारे करें। गरारे करने से गले की खराश, सूजन और कफ की समस्या से राहत पाने में मदद मिलती है। यह बलगम को ढीला करने में भी मदद करता है, जिससे कफ को बाहर निकालने में आसानी होती है। 7. गर्म सूप। गले में जमे बलगम को पिघलाने में गर्म सूप सहायता करेगा। किसी भी सब्जी का सूप बनाकर पिएं। इससे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ेगी और बलगम भी कम हो जाएगा। 8. पुदीने की पत्तियां। पुदीने की पत्तियों में मेंथॉल होता है, जो गले की नसों को सुन्न करने में मदद करता है, जिससे बार बार होने वाली सूखी खांसी कम हो सकती है। यह गले की जकड़न को भी दूर करने में मदद करता है। आप अपनी चाय में पुदीना की 3 से 5 पत्तियां मिला सकते हैं और पीने से पहले इसे कुछ मिनट तक उबाल सकते हैं। 9. अनानास। ब्रोमेलैन अनानास में पाया जाने वाला एक एंजाइम है। इसके सूजनरोधी गुण आपके गले में बलगम को पतला करने में मदद करते हैं और इस प्रकार खांसी और एलर्जी आधारित साइनस की समस्याओं को दबाते हैं। अनानास का अर्क पिएं या रसीले अनानास के फाइबर से भरपूर कोर को खाएं। यह ब्रोमेलैन का सबसे अच्छा प्राकृतिक स्रोत है और एलर्जी के कारण होने वाली गले की सूजन को कम करेगा। 10. कंटकारी। कंटकारी एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है, जिसका व्यापक रूप से श्वसन तंत्र की अन्य स्थितियों के अलावा एलर्जी संबंधी खांसी के लिए उपयोग किया जाता है। कंटकारी का पौधा अंडे के आकार की पत्तियों, बैंगनी फूलों और हरे और पीले फल के साथ एक कांटेदार, शाखित जड़ी बूटी है।
पौधे के 4 से 5 ग्राम को लगभग 200 मिलीलीटर पानी में तब तक उबालें जब तक इसकी मात्रा आधे से अधिक न रह जाए। छान ले और सेवन करें।